रैपिडो बुक किया था आपने? हाँ, आपको हाँ। सुपर बाइक लेके अभी मजा आएगा ना। मेरे को ना बहुत पसंद है सुपर बाइक। साउंड डराएगा तो नहीं है ना आपको? नहीं नहीं, साउंड भी अच्छा लगता है मुझे। सर फोटो क्लिक कर दो ना मेरा। आपका फोन तो मैं क्लिक कर देता हूँ। सो मैं आपके पास आज टाइम है? टाइम? मतलब ज्यादा नहीं, थोड़ा टाइम होगा। वो था क्या आपका बॉयफ्रेंड? हाँ, वो आ रहा है। कौन कौन? बॉयफ्रेंड मेरा। ये तो गुस्से में लग रहा है। हाँ भाई, कहाँ कहाँ घूमने उतरो क्या रहती भाई, तू रुक।